टू फिक्स फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम। दोस्तों, अगर आप भी किसी की भी स्टोरी को देखने के लिए जाते हैं या फिर आप खुद अपनी स्टोरी को देखते हैं, लेकिन वहाँ पर आपकी स्टोरी में या फिर किसी की स्टोरी में साउंड प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, साउंड की आवाज़ नहीं आ रही, ठीक है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। और ये प्रॉब्लम काफ़ी सारे लोगों को इसमें चल रही है। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले तो दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर आना है। और प्ले स्टोर पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना, और यहाँ पर आपको सर्च बार में जाने के बाद फेसबुक सर्च कर लेना है। एंड यहाँ पर फेसबुक एप्लीकेशन को यहाँ पर अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपडेट कर लेना है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आना है, आपको अपनी फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है, ऐप इन्फो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पर फोर्स स्टॉप पर जाना है, ओके कर देना है। उसके बाद स्टोरेज एंड कैच के ऑप्शन पर जाना है और क्लियर कैच कर देना है। क्लियर कैच कर देने के बाद दोस्तों इस तरह से रिफ्रेश कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप ओपन करेंगे और आपको प्रॉपर्ली स्टोरी में आवाज़ सुनाई देगी कुछ इस तरीके से, जैसे कि देख सकते हैं। बाकी छोटी सी जानकारी पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर।